Hello dear students, welcome back on my YouTube channel Better Explainer और आज के वीडियो के अंदर हम सीखने वाले है Short English Sentences जी हाँ Short English Sentences वो sentences होते हैं जब हम English बोलते हैं तो छोटे-छोटे कुछ ऐसे sentences होते हैं जिसे हमारी English Speaking और ज्यादा better हो जाती है जैसे कि हम समझे हैं यहाँ पर बार-बार लगातार हाथो हाथ कभी कबार या फिर हमेशा के लिए कुछ ऐसी और भी sentences हम अपनी English बोलते हैं यूज करते हैं तो अगर हम इन sentences को sentence की बीच में यूज करेंगे तो हमारी English और ज़्यादा उभर के आएगी तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहला sentences है हमारा यहाँ पे हमेशा के लिए हमेशा के लिए इंग्लिस में बोलते हैं फॉरेवर ठीक है उसके बाद हमारा second है हर बार हर बार मतलब कोई भी अगर हम काम बार-बार करते हैं तो कोई बोलता है हम से हर बार बो तो ऐसा ही काम करता है तो उसके लिए हमारा जो इंग्लिस वर्ड है वो है every time हर बार को इंग्लिस में क्या कहते है every time ठीक है उसके बाद हमारा है हातो हात हातो हात का मतलब यह है कि अगर कोई भी काम हमको जल्दी से जल्दी करना है अभी की अभी कर रहा है तो उसके लिए हम use करते हैं word हाथ हो हाथ अब हाथ हो हाथ का English आपको use करना है instantly जे हाँ I-N-S-T-A-N-T-L-Y instantly instantly में होता है हाथ हो हाथ इसके बाद हमारा अगला sentence है कभी कभार कभी कभार का मतलब होता है जब कभी अब जब कभी के लिए हमारा जो English word है वो है occasionally O-C-A-S-I-O-N-A-L-L-Y occasionally occasionally मतलब होता है कभी कभार ठीक है उसके बाद हमारा अगला sentence है साइधी कभी साइधी कभी का English है rarely यानि अगर हम कभी कभार कोई काम करते हैं शाइधी कभी तो उसके लिए हैं आपको यूज करना है word rarely clear इसके बाद हमारा sentence है लगातार लगातार को बोलते है continuously लगातार को क्या बोलते है continuously उसके बाद हमारा sentence है बार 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 को बोलते है repeatedly क्यो नहीं और क्यो नहीं को बोलते हैं why not तो I hope आप लोगो ये sentence आपके English में helpful होंगे अगर आपको ये वीडियो पसंद आ गया तो please वीडियो को like कर दिए चैनल पर नहीं हो तो चैनल को subscribe कर दिए मिलते एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिन पंदे मात्रम